आज मैं इस वीडियो में आपके लिए कोट पैंट कलर कॉम्बिनेशन लेकर आया हूं, तो आपको बहुत अच्छे अच्छे कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा। तो हमारा फर्स्ट कॉम्बिनेशन है वाइट कलर कोट पैंट। वाइट कलर काफ़ी देर से ट्रेंड में चल रहा है और चलने वाला है। वाइट कलर एक लाइट कलर है, इसको डार्क स्किन वाले भी पहन सकते हैं और इसको लाइट स्किन वाले भी पहन सकते हैं, ये दोनों को ही अच्छा लगेगा। तो हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन है क्रीम कलर कोट पैंट। ये बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। ये भी एक लाइट कलर है, इसको भी डार्क स्किन वाले और लाइट स्किन वाले पहन सकते हैं, ये दोनों को ही अच्छा लगेगा। और गाइस आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। तो हमारा तीसरा कॉम्बिनेशन है ग्रीन कलर कोट पैंट। ग्रीन कलर भी काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है, इसका फैशन भी कभी नहीं जाने वाला। इसको डार्क स्किन वाले पहनने से परहेज करें और इसको लाइट स्किन वाले पहन सकते हैं, ये गोरी स्किन पर ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो गाइज आप इसको ट्राई कर सकते हैं। तो हमारा चौथा कॉम्बिनेशन है ब्लैक कलर कोट पैंट। ब्लैक कलर काफ़ी देर से ट्रेंड में है और रहने वाला है। ब्लैक कलर कोट पैंट को कोई भी बंदा पहन ले, वो स्मार्ट लगता है। तो गाइज आप ब्लैक कलर को भी ट्राई कर सकते हैं। तो हमारा पांचवा कॉम्बिनेशन है वाइन कलर कोट पैंट। वाइन कलर बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है। आप वाइन कलर को लेते समय एक बात का ध्यान रखना कि इसको हमेशा ही रेड में लेना है, ब्लैक में नहीं लेना। वाइन कलर रेड में लोगे तो इसको गोरी स्किन वाले भी पहन सकते हैं और डार्क स्किन वाले भी पहन सकते हैं। तो गाइज आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। तो हमारा शेमा और लास्ट कॉम्बिनेशन है लाइट पिंक कलर कोट पैंट। ये बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है, अगर आपने इसको पहना तो आप काफ़ी स्मार्ट लगोगे। ये गोरी स्किन वाले भी पहन सकते हैं और डार्क स्किन वाले भी पहन सकते हैं। एक सभी कोट पैंट खरीदते समय एक बात का ध्यान रखना कि ये आपके बिल्कुल फिटिंग में होने चाहिए। फिटिंग में होगा तो आप उससे काफ़ी अट्रैक्टिव और स्मार्ट लगोगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।